All right, good evening everyone. So welcome back. I'll just quickly switch on a couple of things. I'll switch on my video. Meri shakal dekh lo, bahut din ho gaye hogi dekhe hue. Not that you would be missing it. Yes sir, you do sir. All right, so we have 32 participants with us. Batch 3 ka, in fact, sorry, batch 2 ka strength kitna hai? 47 or so. Ek minute. 47 or so. Chalo, achha. Aaj to the. Theek hai, students are coming in. Kab? Aaya tha abhi. We'll begin in a short while. I'm giving a couple of minutes for everyone to join in. Now, कैसे थे? How were your two sessions? थोड़ा blur हो के बाद में. By time physics it was. अच्छा, थोड़ा सा blur हो रहे थे. ये थोड़ा सा concern रहेगा. मतलब it kind of depends on so many factors. You can't even make a list of it. Yes, sir. Sir, mine is going to be a little different. As in, I am not going to stream the video as such. I am going to share the screen. So I have a touch screen laptop, and उसके ऊपर I will be using this stylus or this pen to write, and both screen is that is what I'm going to share with you guys. So that is something which will be visible to you, and as a result, उसमें blur होने का chance कम रहेगा. उसमें लैग हो सकता है कभी थोड़ा सा आ जाए, मतलब मैं लिखूं या बोलूं और आपको थोड़े सेकंड्स के बाद दिखे. दैट इज स्टिल लेस अनोइंग एज कंपेयर टू द ब्लर थिंग. एंड जो मैं लिखूंगा उसका लिखा हुआ कंटेंट आई विल बी शेयरिंग एट द एंड ऑफ द डे. सो डोंट वरी अबाउट कि सर मैं कॉपी नहीं कर पाया या लिख नहीं पाया. मतलब ऑल्दो यू शुड राइट इट डाउन, मतलब यू शुड in fact make sure that you have all the notes and all with you. baad mein kyunki main bhejunga to kuch add subtract karna hoga, to you can do that. theek hai, then aaj pehla session hai to hum log chemical kinetics ke thode bahut doubt discuss karenge. and before even starting with the session, main aap logo ke sath mein thode bahut guidelines share karunga on how we are going to progress in this manner. matlab with this being in place, the lockdown might last for a couple of more months for us. matlab especially schools and colleges to sabse pehle band kiye jate hain, so it is very important for us to utilize this time and make sure ki hum is time mein utni hi efficiency se kaam kare jitna hum log classroom mein kar rahe the. so keeping that in mind, it will require a lot of structured planning. theek hai, all right. so I'll just turn off the video and I'll share the screen. that screen is something which is primarily what we are going to view throughout. give me 1 minute. This is NAPJC 2.
All right, so there is some doubt. हाँ मतलब number of participants अभी join in करेंगे मतलब and हो भी सकता ना कि काफी बच्चों का give up भी हो गया मतलब after a long break they might be sitting in front सर दर्द होना शुरू हो गया होगा किसी के तो migraine भी आ गया होगा Yeah, yeah, I am sharing the screen. Give me one second. All right, here you go. Now, so couple of important things which you will have to keep in mind before we start our session with. So this is something to help you plan better for the upcoming lectures as well. See, there is this step-by-step methodology जिसका एक quick summary तो है कि आप पहले जो app है उस पर game खेलो, उसके बाद recorded video lectures देखो और फिर live sessions में आके doubt discussion करो. Like this is the quick summary of how things will progress. However, इसमें थोड़ी बहुत nitty-gritties हैं which I would want you to understand and make sure that you are following these guidelines going forward. So the first step, as I said, game khelo. Please understand the importance of the game. It is something jiska dashboard monitor ho raha hai. And it is something jahan par how much score, how much time you have spent, everything is being tracked. And that is the first step for you to be able to, you know, get into the basics of things first. So the app is or the content of the app is designed in this manner ki aapko chote chote basics clear ho jaye. It is not something I'm sure that you also would never expect ki bhai ek app se padh ke hum log jahi crack kar lenge. It is not an expectation from the app also. उस पर एक basic level का information आप लोगों के साथ में share किया गया है chapter by chapter manner में and as a result जब आप उसके questions देखोगे तो you will find that it is something which is pretty straightforward. बेसिक सब टॉपिक्स में चैप्टर को डिवाइड करा गया है एंड उन सब टॉपिक्स के ऊपर छोटे छोटे ऐसे कॉन्सेप्ट्स का स्लाइड्स बना के उनपे सिंपल ट्रू एंड फॉल्स क्वेश्चंस का डिस्कशन है तो इट हेल्प्स यू गेट एन ओवरऑल फील ऑफ द टॉपिक एंड यू नो हेल्प क्लियर दोज बेसिक्स अभी जैसे कनेटिक्स के लिए अगर आप लोगों ने खेला होगा तो यू वुड हैव डन इट मच मोर इजीली क्योंकि आपने ऑलरेडी चैप्टर पढ़ लिया है बट आगे आने वाले चैप्टर्स के लिए आपको पहले गेम खेलना पड़ेगा तो उस केस में थोड़ा सा आपको ज्यादा एफर्ट लग सकता है वेयर इन यू विल हैव टू रीड द स्लाइड द कंटेंट ऑफ इट एंड देन ट्राई टू अटेम्प्ट इट ठीक है सो दिस इज समथिंग व्हिच बिकम्स पार्ट ऑफ द प्रोसेस इटसेल्फ नाउ आफ्टर दैट आते हैं वीडियो लेक्चर्स एंड उससे एसोसिएटेड होमवर्क ठीक है सो अगेन अभी तो काइनेटिक्स का कैसा है कि आप लोगों को काफी पहले ही सारे वीडियोस मिल गए थे एंड यू हैड एम्पल टाइम तो आपने सब खुद के प्लानिंग के हिसाब से खुद की गाइडेंस के हिसाब से देख लिए विच इज अ गुड थिंग बट आगे कैसा है क्योंकि अभी आई एम श्योर कि आगे के जो अभी दूसरे चैप्टर्स के लिंक अभी आपको फ्रेश मिले हैं एक साथ तो आप कर नहीं पाओगे तो उसमें ना देर इज अ स्मॉल प्लान विच एवरी सब्जेक्ट टीचर विल प्रिपेयर विद यू कि यू नो आप जब भी नेक्स्ट सेशन होना है उसके पहले ये दो तीन लेक्चर्स ही देखो ज्यादा मत एक साथ कंज्यूम करने की कोशिश करो इन्फॉर्मेशन को दो लेक्चर्स देखो एंड उसके साथ में जो होमवर्क मिल रहा है वो पर्टिकुलर होमवर्क देखो ठीक है पर्टिकुलर होमवर्क अटेम्प्ट करो बुकलेट से एंड इस सब को अपडेट कर दो गूगल फॉर्म में सो दैट वी ऑल आर ऑन द सेम पेज कि क्या क्या कैसा कैसा सबका प्रोग्रेस चल रहा है अब ये सब चीजें ना थोड़ा टाइमली मैनर में करने की जरूरत है यू शुड नॉट
वेट फॉर इट कि हाँ लास्ट क्लास होने जब क्लास होने वाली है तो उसके एक दिन बैठ के रात को बैठ के वीडियोस देख रहे हैं एंड मतलब दैट एंटायर पर्पस गेट्स डिफीटेड जिस पर्पस से हम लोगों ने ये पूरा सेटअप किया है. मतलब सी ऑफलाइन कोचिंग में वन ऑफ द वेरी वेरी बिग एडवांटेजेस इज द फैक्ट दैट एवरीथिंग बिकम्स स्ट्रक्चर्ड एंड गाइडेड एंड दैट इज समथिंग विच एन इंडिविजुअल बाय देमसेल्व्स आर नॉट एबल टू डू इट. मतलब अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मी बींग अ टीचर मतलब आई शुड से ना कि मतलब मैं काफी डिसिप्लिन मैनर में रहता हूँ एंड ऑल बट अभी क्या हो गया है मतलब कुछ कोई मेरे पे कंट्रोल नहीं है तो मैं नहीं उठता हूँ सुबह सुबह टाइम पर. मतलब रात को सोने में लेट होता है. आई डू सम एक्टिविटीज विच आर नॉट यू नो यूजफुल यूटिलाइजेशन ऑफ माई टाइम. तो जब तक यू आर इंट इन सिस्टम यू आर इंट अ पार्ट ऑफ अ प्रोसेस द स्ट्रक्चर बिकम्स हेवा. तो यू हैव टू लाइक मेक श्योर दैट स्ट्रक्चर्ड मैनर में चीजें आगे बढ़े. कमिंग बैक टू दिस अगेन अब ये सब करने के बाद ना अपने डाउट्स के लिए मैंने आपको एक ऑनलाइन स्प्रेडशीट तैयार करके दी है जिसमें आप ये सब डाउट्स वगैरह कैप्चर करोगे एंड आई वुड रिक्वेस्ट कि यू नो अगेन इसमें भी थोड़ा सा प्रोएक्टिवनेस दिखाओ एंड डोंट वेट फॉर द लास्ट मोमेंट कि अभी लेक्चर चल रहा है और लेक्चर के बीच में बैठ के डाउट अपडेट कर रहे हैं बिकॉज आई हैव सीन अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स डूइंग दैट. मतलब अभी जस्ट थोड़े सेकंड्स के पहले आ गए और अभी अपडेट करना शुरू कर दिया. तो इट इज नॉट समथिंग विच इज गोइंग टू वर्क इन दिस मैनर. यू आर नॉट गोइंग टू बी एबल टू कवर एनीथिंग सब्सटेंशियल और थोड़ी दिक्कत और होगी. इसमें एक रिक्वेस्ट मेरा आपका ये और रहेगा कि जब आप डेटा उसमें फीड कर रहे हो ना प्लीज असेंडिंग ऑर्डर में क्वेश्चंस को डालो. ठीक है आपको दिख रहा है कि हाँ इतने क्वेश्चंस उसमें डल गए हैं तो अपना जो क्वेश्चन नंबर आप एंटर करने जा रहे हो उसको डाल दो तो सबके लिए आसान हो जाएगा रीड करना एज वेल एज उसको फिर डिस्कस करना. अच्छा कैरेक्टर लिमिट भी ब्रीच हो जाएगा अगर आप एक साथ बहुत सारे क्वेश्चंस को एक ही सेल में डाल दोगे तो. इन केस दैट हैपेंस तो उसके बाद आप दूसरे कॉलम में लिख सकते हो. नाउ एज आई कैन सी लाइक मेनी ऑफ यू have you know kind of put in a lot of questions in the booklet in that excel spreatsheet. matlab abhi to kaisa hai ki like aapne kar diya hai but it didn't used to be the case in the class. matlab उस टाइम पे मुझे थोड़ा सा मौका मिलता था आपकी बेइज्जती करने का. लाइक यू वुड थिंक ट्वाइस बिफोर पुटिंग इन एकदम सिंपल लेवल डाउट्स बिकॉज एक्सपेक्टेशन आपसे इतनी होती है कि भैया थोड़ा सा पढ़ के आओगे खुद से सॉल्व करोगे. तो अभी अनोनमस वे में एकदम भर भर के डाउट्स डाले जा रहे हैं सब. सो द डाउन साइड ऑफ इट इज दैट इट इज गोइंग टू देन टेक अ लॉट ऑफ टाइम. तो वी आर नॉट गोइंग टू बी एबल टू सॉल्व ईच एंड एवरी क्वेश्चन. Okay, and it in fact will be an unrealistic expectation. So this brings me to the third point wherein I will be discussing certain priority things, difficult and tricky questions and conceptual doubts that you might have. This is something which will make these sessions more effective. And jo bhi aapke easy questions mujhe lag rahe hain jinke upar zyada kuch मतलब एफर्ट नहीं डालना चाहिए दे आर दे माइट बी अ डाउट ऑफ वन और टू स्टूडेंट्स एंड उसकी वजह से पूरी क्लास को उस पर टाइम स्पेंड करना पड़ रहा है. आई विल ट्राई टू गिव देम एज सेपरेट अदर रिकॉर्डेड वीडियोज और सॉल्यूशंस एज पीडीएफ्स एंड शेयर विद यू गाइस. उनमें पर्टिकुलरली कुछ डाउट रहेगा तो फिर आप अलग से डिस्कस कर. ठीक है एंड देन दिस इज समथिंग विच इज गोइंग टू गो इन अ प्लान्ड मैनर. तो हम आपको थोड़े थोड़े लाइक क्या लेक्चर्स देखने हैं क्या असाइनमेंट्स करने हैं वो बताते रहेंगे साथ साथ में. ठीक है एनीवन वुड वांट टू आस्क एनीथिंग और टेल एनीथिंग रिगार्डिंग दिस. आर यू ओके विद दिस. ऑल राइट. अच्छा वन मोर थिंग विच आई एम नॉट श्योर इफ यू गाइज आर अवेयर अबाउट. सो द थिंग इज दैट बी इट द चैट बी इट द
audio conversation that we are going to do, everything is getting pre-recorded. Everything is getting recorded, in fact. And even the private chats which you are doing, uska bhi log mere paas aayega. So I would recommend you to not kind of use and abuse the facility that is being provided. Otherwise, I'll have to take more strict measures. Rather than this being a constructive exercise, it might end up wasting a lot of your time as well as my time. Take care. When you write a chat to everyone, it kind of becomes a distraction for people who are viewing on the mobile. बिकॉज जब आपका चैट लैपटॉप पर या डेस्कटॉप पर है तो क्या अलग से चैट बॉक्स बन के छोटा सा साइड में रहेगा बट व्हेन समवन इज व्यूइंग इट ऑन मोबाइल तो आप जब चैट डालोगे तो क्या वो उनके मेन स्क्रीन पे नोटिफाई आता है नोटिफिकेशन आता है तो उसकी वजह से दे विल नॉट बी एबल टू सी व्हाट वाज बीइंग टॉट ठीक है सो आई विल आस्क यू नॉट टू लाइक कीप ऑन चैटिंग अननेसेसरीली अमंगस्ट योरसेल्फ ओनली व्हेन यू हैव रेलेवेंट डाउट और फीडबैक टू बी शेयर्ड तभी आप इसका यूज करो अच्छा ओवर एंड अबव दैट जैसा आप स्क्रीन शेयरिंग पे देख रहे हो व्हेन आई डू अ फुल स्क्रीन ऑफ दिस ऐप नो द थिंग इज दैट दिस ऐप कम्स इन द फोरग्राउंड एंड जूम गोज इन द बैकग्राउंड सो बिकॉज जूम गोज इन द बैकग्राउंड अब अगर आप चैट कुछ करोगे या मुझे भेजोगे तो आई विल नॉट बी एबल टू सी दैट मुझे नोटिफिकेशन आएगा ही नहीं आई विल हैव टू एग्जिट फ्रॉम द फुल स्क्रीन एंड देन अगेन गो बैक एंड सी दैट व्हाट वाज अ चैट दैट हैपेंड So, if you have any genuine doubt or concern, something to ask in between, unmute yourself, ask that doubt. It will be good to hear your voice. It will be good to have that conversation. It will benefit others as well. And then go back on mute. ठीक है? So, कुछ basic protocols हैं जो अगर हम follow करेंगे, तो this exercise will become quite easy to work with. All right? ठीक है। Anyone wants to add anything to this? Want to ask something? Hello. हाँ थोड़ा तेज बोलो मतलब तुम्हारा आवाज आया देन उसके बाद गायब हो गया। I wanted to ask कि how much of a disadvantage do you think we'll be at if we're not doing the step app thing? Well. The thing is that it is going to help you work with the basics. No, I understand that, but like if you are doing the live lecture and you are still able to solve the problems in the booklet, then I don't understand what the importance of the game is. Yeah, it's an add-on. And the thing is that it is something which is kind of a monitoring mechanism. See, when you play the app, it in the back end creates a dashboard which gives us information as to how well you played, how much time you spent, which topics were weak, which topics you sailed through. And as a result, it helps to better structure the upcoming discussion. So that is something which is helpful. Matlab, you will not realize it because it is not part of your current way of working right now. However, this is something which becomes like a fundamental thing that starts this monitoring process. Jaise aapne bhi Google form wo jo bhara, see, understand that becomes a very important tracker to maintain and have a visibility of क्या हो गया है कितना बचा हुआ है बाकी लोग कैसे कर रहे हैं कितना कर रहे हैं it gives you that sense of you can say competition that how others are doing and how well I am faring against it so cutting the answer short you please play that game it will not take much time of yours but helps in building that platform over which we can then conduct our upcoming discussions. All right, sir. Thank you.
Sir, but the app is, the app content is not so easy to understand. I started with the app before going to the live lectures. I find it very much harder to play the app than to actually learn the live lectures. So, kaun se concept ka chapter ka dekha aapne? Chemical kinetics itna hard nahi laga, but jo baaki ke subjects hai, like when I went to maths and even physics, it was very much hard for me. Wo use karna very much hard. Samajh mein nahi aata kya chal raha hai. And plus when the actual islands come in, the actual game part, 30 seconds time is very much less when you actually want to think about it. हाँ हाँ सो सी अगर आपने कोई चैप्टर पढ़ लिया है तो जब आपने वो पढ़ लिया है और पढ़ने के बाद आप कर रहे हो उसको तो डेफिनेटली यू विल सेल थ्रू यू विल फाइंड इट टू बी क्वाइट इजी एंड इजी गोइंग बट एट द सेम टाइम अगर चैप्टर नहीं पढ़ा है एंड वो जो स्लाइड्स का कंटेंट है आप सिर्फ उसी के साथ वर्क करके आगे बढ़ रहे हो तो you might find it a little difficult. So all it means is that it is not a one-time thing ki ek bar khela aur ek khel ke chhod diya. Theek hai, aapne ek bar khela, kuch aapko idea laga, samajh mein aaya, then aapne lectures dekhe, chapter thoda aur samajh mein aaya, and then you revisit it and it becomes a much easier exercise. Okay sir. So I had a doubt. हाँ बोलो. मैंने limit chapter मतलब जो maths के chapter है उसमें मैंने पहले video lecture देखा and then I played a step app and it and for chemical kinetics I did first the step app and then the lecture and I found that while doing the limit that strategy I found it easier because then afterwards while solving the booklet I got some confidence also while solving. So what do you recommend for that? Yeah, so that is exactly the point which I just said. कि आप ऐसे मत सोचो कि पहले करूं कि बाद में करूं मतलब ऐसा नहीं है कि स्टेप अप आप एक बार कर लोगे तो उसका मतलब इफेक्टिवनेस आ जाएगा मतलब आप एक बार पहले खेलोगे और एक बार बाद में खेलोगे तो यू विल फाइंड दैट डिफरेंस एंड यू विल अंडरस्टैंड दैट व्हाट आर द की एस्पेक्ट्स और की बेसिक्स विच मस्ट बी हैंडी विद यू ठीक है ऑल राइट So let's begin our session today. And as I can see that बहुत सारे आप लोगों ने doubts डाले हुए हैं FBO के section में मतलब like इतनी list है कि वो screen के बाहर निकल चुकी है मतलब kind of like almost every question and that too not in an ascending manner. इतने मतलब उसमें lectures में भी तो ये सब doubts वगैरह थे discussed and solved. आप लोगों ने वहां पे ट्राई करें ये एंड नन ऑफ यू गाइस हैव अटेम्प्टेड एडवांस सब्जेक्टिव ठीक है मतलब आई वुड रेकमेंड कि आप कंप्लीशन करो बट हो सकता है कि एक पुश चाहिए वेयर इन वी डिस्कस द डाउट्स फर्स्ट एफबीओ के एंड देन इट काइंड ऑफ ब्रिंग्स इन द लाइक मोटिवेशन टू वर्क विद द डिफिकल्ट सेक्शंस आल्सो ठीक है सो अब जैसे आप देखोगे मैं आपके साथ एफबीओ के डाउट डिस्कस करूंगा And you will realize, एक साथ इतने सारे doubt and even the simpler doubts discuss करने से it kind of dilutes the entire session. तो इसके लिए next time onwards it will be something जहाँ पर जो भी अच्छे questions हैं, difficult questions हैं, tricky questions हैं, उनके ऊपर ही अपना focus रखेंगे. अभी तो मैं जिस flow में हूँ, उस flow में कर रहा हूँ. ठीक है सो दैट यू गेट द आइडिया ऑफ हाउ थिंग्स आर गोइंग टू हैपन ऑलराइट सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट डाउट दैट इज मेंशन ठीक है मैं अभी असेंडिंग ऑर्डर में नहीं जा पाऊंगा क्योंकि सॉर्टेड नहीं है मेरे पास में ये जिस भी ऑर्डर में है
उस ऑर्डर में आई एम जस्ट प्रोग्रेसिंग. ओके सो सेवेंथ क्वेश्चन इज द वन विच इज रिटन टू स्टार्ट विद. Where is seventh question? Seventh is easy to do. यहाँ पर minus 1/2 d NH3/dt. ठीक है, जो भी individual rate है divided by the stoichiometric coefficient and they would become equal. So now you can identify the relationship between K1, K2 and K3. Okay, this is all equal to or given as something proportional to NH3. So you can work with it. Then ninth question. Volume के ऊपर बात करा जा रहा है. अभी ये concentration of a raised to the power of 2 and d raised to the power of 1 है. तो ये क्या हो जाएगा? Moles upon volume and moles upon volume. तो इसमें क्या हो जाएगा? मतलब as you can see. It is coming proportional to 1/v³, na? So, agar aap volume double karoge, to 1/8 times ho jayega reaction ka rate. Then 12th question. Isme ek chota sa careless mistake ho gaya hoga. -1/2 dA/dt. This is what the rate of reaction will be. ठीक है? ये coefficient को भूलना नहीं होता. यहीं पे careless mistake हो जाती है. 14th में तो मतलब सब कुछ सामने सामने दिया हुआ है. जब रेट के एक्सप्रेशन में NaOH फीचर ही नहीं कर रहा है तो NaOH पे डिपेंडेंसी किस बात की? ये ऑप्शन गड़बड़ हो गया. एंड RCl का ऑर्डर 1 है तो अगर इसकी कॉन्सेंट्रेशन को हाफ करेंगे तो रेट भी हाफ हो जाएगा, तो B सही है. देन टेम्परेचर बढ़ाने से रेट ऑफ रिएक्शन हमेशा बढ़ेगा ही सही. ठीक है, दिस इज समथिंग. वैसे तो ये मैंने वीडियो लेक्चर्स में भी हाईलाइट करा था बट वापस से हाईलाइट कर देता हूं. एज टेम्परेचर इंक्रीजेस के ऑलवेज इंक्रीजेस. ठीक है, एज टेम्परेचर इंक्रीजेस कैपिटल के क्या होता है? इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट. के इंक्रीजेस if reaction is endothermic. ठीक है, and k decreases if reaction is exothermic. ठीक है, ये equilibrium constant थे. रेट कॉन्स्टेंट हमेशा ही बढ़ेंगे. ऐसा क्यों? Anyone who would want to take a shot at explaining this? Interaction बढ़ेगा. Right, as Arrhenius theory में आपने देखा था ना, that it is about the fraction of molecules that can overcome the activation energy barrier. तो temperature बढ़ाने से वो fraction बढ़ेगा ही बढ़ेगा. तो उसकी वजह से rate of reaction बढ़ेगा. ठीक है, forward हो backward rate हो उससे फर्क नहीं पड़ता, rate of reaction बढ़ेगा. ठीक है, देन 19th क्वेश्चन.
स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ए के रेस्पेक्ट में ऑर्डर 1 है और बी के रेस्पेक्ट में ऑर्डर 2 है, तो ये रेट लॉग एक्सप्रेशन हो गया। अब ए प्लस बी प्रोडक्ट में जा रहे हैं, स्टार्टिंग में 1-1 है, फिर ये हाफ हाफ हो जाएंगे, मतलब वॉट एवर जो भी प्रोडक्ट बनना होगा स्टोइकोमेट्री पे डिपेंड करेगा। तो ये टाइम जीरो पर है और ये टी टाइम पर है, तो आर नॉट के इंटू 1/1 रेस्ट टू द पावर ऑफ 1 इंटू 1/1 रेस्ट टू द पावर ऑफ 2 एंड रेट एट टी टाइम विल बी के इंटू 1/2 की पावर 1 1/2 की पावर 2। ठीक है, वॉल्यूम से डिवाइड करना नहीं भूलना, अभी तो इसमें क्या 1 लीटर है, इसके लिए इतना फर्क नहीं पड़ रहा, बट समटाइम्स दैट आल्सो बिकम्स एन एवेन्यू ऑफ केयरलेस मिस्टेक। ऑल राइट, 21st क्वेश्चन, now in the 21st question the rate law of the reaction a plus 2b gives product, aur ye sab diya hua hai, large excess mein lenge, theek hai, to iske liye bhi ek chhota sa example leke samajhna, ye bhi wo Ostwald's law of infinite dilution ke time pe discuss hota hai, sometimes the students are not really able to grasp it, to ye kya kehna cha raha hai, rate जो डी प्रोडक्ट बाय डी टी है वो रेट हो गया, तो रेट इज इक्वल टू के ए की पावर 2 एंड बी की पावर 1 बोला जा रहा है। अभी ऑर्डर कितना है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन इज 3, ठीक है, हाउएवर अभी इसमें इफ आई नाउ डिसाइड टू कीप A in large excess, then it becomes, then what do you mean by it? Then the reaction becomes pseudo first order. ठीक है, कैसे? ये जो R is equal to K into A की power 2 B की power 1 है, ये लार्ज एक्सेस में इम्प्लाइज ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट कॉन्सेंट्रेशन, इम्प्लाइज कैन बी मर्ज्ड विद के, तो ये आर हो जाएगा के डैश इनटू बी की पावर 1। ठीक है, अब इवन आफ्टर दिस समटाइम्स लाइक थोड़ा सा डाउट बचता है, तो एक काइंड ऑफ डेटा लेकर अंडरस्टैंडिंग समझने की कोशिश करो। लेट्स से ऐसे लिखा हुआ है कि ए प्लस टू बी गिव्स प्रोडक्ट्स, ठीक है, अब मान लो टी इक्वल टू 0 पर ये 100 था और ये 1 था, अब मान लो ये आधा कंज्यूम हो गया, तो ये कितना कंज्यूम होगा, 0.25, तो ये 99.75 बचेगा, है कि नहीं? सो अगर मैं रेट का कंपैरिजन करूं, तो पहले इट वाज 100 रेस्ट टू द पावर ऑफ 2 इनटू 1 रेस्ट टू द पावर ऑफ 1 एंड नाउ इट इज 99.75 इन रेस्ट टू द पावर ऑफ 2 इनटू 0.1 रेस्ट टू द पावर ऑफ 1। तो जो चेंज आ रहा है वो किस स्पीशीज की वजह से प्राइमरीली आया, बी के कारण, बी की वजह से, राइट? ओ जस्ट अ सेकंड, सॉरी, बी की वजह से ये चेंज आया। नाउ दिस इज समथिंग विच इज हाइलाइटिंग द फैक्ट कि ए जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन हम लोग मर्ज कर सकते हैं के साथ में, ठीक है, ऑल राइट। Now let's come to question number 23 भी पूछा है किसी ने। 23 में सर
हाँ बोलो। तुम्हारा आवाज ब्रेक हो गया। Are you still connected or you want you can now put it in chat also. मैं exit करके एक बार chat देख लेता हूँ if you had something to say. All right. Then 23rd question में इजी क्वेश्चन ओनली ना आपको दिया हुआ है कि सेकंड ऑर्डर रहेगा ये रेट इज इक्वल टू के इनटू कंसंट्रेशन है ना ये तो मोल पर लीटर पर सेकंड रहता है ये मोल पर लीटर है और ये भी मोल पर लीटर है क्योंकि ये पावर में वन है यहाँ पर तो के का यूनिट क्या आ जाएगा लीटर अपॉन मोल अपॉन सेकेंड ठीक है देन 25th क्वेश्चन 25th थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सा आपको मैथ्स करनी पड़ेगी मैं एक बार हिंट दे देता हूँ आगे आप लोग ट्राई करना सो यहाँ पर नोटिस करना R is equal to K into A raised to the power of say P. P is the order. अब क्या बोला जा रहा है? A is made four times. As a result, R is doubled. तो इसका मतलब क्या हो गया? That P is half. अब आपको हाफ ऑर्डर की इक्वेशन याद है ऑफ कोर्स याद नहीं होगी बट आपको nth ऑर्डर वाली इक्वेशन या मैं ऐसा pth ऑर्डर वाली इक्वेशन तो याद होगी दैट 1 अपॉन at रेस्ट टू द पावर ऑफ p माइनस 1 माइनस 1 अपॉन a नॉट रेस्ट टू द पावर ऑफ p माइनस 1 इज इक्वल टू p माइनस 1 इनटू kt तो यहाँ पर पी को हाफ रखो और सॉल्व करना शुरू करो यू विल फाइंड एडिक्वेट नंबर ऑफ इक्वेशंस एंड एडिक्वेट नंबर ऑफ अननोन्स ठीक है देन 27th क्वेश्चन इसमें आप वो फॉर्मूला यूज कर सकते हो ना See, this is something liquid going to liquid plus gas. ठीक है ये ऐसा है वो टाइपिंग में ढंग से आया नहीं है बट दैट इज वॉट इट इज एन टू जो है ना ये यहाँ पर एन टू गैस है बाकी दोनों लिक्विड है तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो ln v infinity minus v naught upon v infinity minus vt is equal to kt क्योंकि आपको बोला जा रहा है कि ये first order है like it has given that information in terms of an indirect way of saying that the half life is independent of the concentration of a ठीक है तो उसकी वजह से ये first order वाला formula applicable है अब यहाँ पर आपको वी टी दिया हुआ है 10 लीटर्स ठीक है टाइम दिया हुआ है 10 मिनट्स एंड वी इन्फिनिटी भी आपको दिया हुआ है वी इन्फिनिटी इज 50 लीटर्स कैन एनीवन टेल मी व्हाट वी नॉट वुड बी बी आंसर हाँ नहीं वी नॉट का वैल्यू क्या होगा 40 100 सर जीरो वी नॉट जीरो जीरो है ना जीरो जीरो या क्योंकि ये सब लिक्विड है ये तो वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेंगे ही नहीं नेगलिजिबल वॉल्यूम रहेगी क्योंकि ठीक है
जो वॉल्यूम है वो सब गैस की है, तो स्टार्टिंग में तो N2 है ही नहीं ना, ठीक है? Is this clear? Yes, sir. ठीक है. 28th. I would say refer 25th. ठीक है. 1/3 order का formula लगाना है. Solve करना है. Then 37th. So 31st be 31st. 31st. बाप रे. 31st में आप देखो ना इक्वल टाइम इंटरवल में. अच्छा सी 31st कैसे करना है, हिट एंड ट्रायल, यही तरीका है. अभी इसमें क्या होगा, या तो ऑर्डर जीरो हो सकता है, या ऑर्डर वन हो सकता है, या ऑर्डर टू हो सकता है. टिपिकली इन दोनों में ही आंसर आ जाता है. ठीक है, अभी हिट एंड ट्रायल कैसे करना पड़ेगा, आप अज्यूम करो, अज्यूम ऑर्डर इज जीरो, इंप्लाइज ए टी इज इक्वल टू ए नॉट माइनस के टी. ठीक है, नाउ पुट मल्टीपल डेटा पॉइंट्स. If you get same k every time, तो इसका मतलब क्या हो गया, implies data fits the equation. इसका मतलब क्या हो गया, assumed order is correct. Otherwise miss हो गया, फिर अगले वाले order की equation try करो. Same steps. ठीक है, हाँ या ना तो बोलो. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. तो ये एक मतलब कॉमन तरीका है, काफी जगह यूज होगा चैप्टर में. Then 37th. अच्छा, wouldn't that be time consuming in 31st? Sorry? So wouldn't the hit and trial method be time consuming? हाँ, मतलब see that is where the practice comes in. ठीक है, तो आप जब आप प्रैक्टिस कर लेते हो तो आप नोटिस करो वापस डेटा को, हर 5 मिनट में 2 मोल कंज्यूम हो रहे हैं. Yes, sir. That's a property of zero order. That equal time intervals में equal amount consume होगा. ठीक है, ऐसी first order की क्या special property है? Half life equal amount पे होगा. Exactly. तो sometimes the data is given. In fact, most of the times the data is given in this manner that आपको time ना लगे. तो ये सब चीजें ना प्रैक्टिस के साथ में स्ट्राइक करनी है. ऑलराइट सर, थैंक यू. ऑलराइट, नाउ कमिंग टू द 37th क्वेश्चन. इन द 37th क्वेश्चन what you have is a third order reaction. वापिस से वही करना है बाबा, nth order equation use करो और इसमें n की जगह 3 डाल दो. Same straightforward. 41. अभी first order है, मतलब ln a naught by at is equal to kt. अभी बोल रहा है दैट at इज 1/e² टाइम्स a नॉट, तो इसको पुट कर दो
तो क्या बन जाएगा लॉन e स्क्वायर इज इक्वल टू के टी तो टाइम विल बी इक्वल टू 2 बाय के ठीक है ये चीज जरूर याद रखना कि 1 बाय के को एवरेज लाइफ या फिर नेचुरल लाइफ बोलते हैं ये लेक्चर्स में देखा होगा ना लॉन 2 बाय के इज कॉल्ड हाफ लाइफ सी दिस इज फर्स्ट ऑर्डर के लिए ही हाँ ऑल राइट देन वी हैव 50th क्वेश्चन इसमें बोला जा रहा है दैट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट एंड टाइम इज अ स्ट्रेट लाइन ए गोज टू बी ए जीरो ए माइनस एक्स एक्स सो एक्स इज प्रोपोर्शनल टू टी और एक्स इज इक्वल टू के टी और यू कैन से डी एक्स बाय डी टी इज इक्वल टू के तो इसका मतलब क्या हो गया ये जीरो ऑर्डर ठीक है तो फिर रेट का ग्राफ कैसा रहेगा हॉरिजॉन्टल कांस्टेंट रहेगी रेट हमेशा फिफ्टी टू इन द डीकंपोजिशन ऑफ N2O5 The rate of reaction is this. Now units of K. ये तो straight forward है यार. First order हो गया ना ये. Implies unit of K is time inverse. So they don't depend on the units of concentration that we are going to take. Okay. 54 एक बार के लिए देखने के लिए थोड़ा सा डरावना सा लगता है बट इट इज प्रिटी स्ट्रेट फॉरवर्ड इसमें कैसा है R इज इक्वल टू के वन सॉरी R1 इज इक्वल टू के इंटू सी रेस टू दी पावर ऑफ n होता है ये रेट लॉ होता है अभी C1 कॉन्सेंट्रेशन पे कुछ R1 रेट है C2 कॉन्सेंट्रेशन पे कुछ R2 रेट होगी K तो चेंज होगा नहीं आई कैन सिंपली डिवाइड देम गेट R1 बाय R2 इज इक्वल टू C1 बाय C2 रेस टू द पावर ऑफ n राइट अब यही R1 जो है उसको लिख दिया है dx बाय dt ठीक है रेट को ऐसे भी लिखते हैं ना dx बाय dt सो क्या आ गया अब इससे दोनों तरफ लॉग ले लो Take log on both sides. We'll get the answer. ठीक है All right, 55th. इज अ गुड क्वेश्चन ये इनफैक्ट मैंने वीडियो लेक्चर्स वगैरह में भी टाइम लेकर सॉल्व किया था एंड इसमें थोड़ा सा गड़बड़ है क्वेश्चन में विच यू नीड टू टेक केयर ऑफ द गड़बड़ इज दैट समवन वुड हैव यूटिलाइज दिस ठीक है एंड reported अरे ये वाला कुछ यूज करा क्या सोल्यूशन किसी ने समवन यूज दिस
No, sir, but this was discussed in the VJC as well. Yeah. This question was discussed in VJCH collector. अच्छा अच्छा तो उसमें कैसे करा गया था? He just took half-life changing by half-life change is proportional to PS, right? Because so based on that he assumed that H plus K what is that? Like with respect to H plus, the rate of the reaction is zero order, and with respect to sugar, it will be first order because it's not changing because of sugar concentration. नहीं समझ में नहीं आया थोड़ा सा दोबारा बताओ. When pH is increasing, uh-huh. then half life is decreasing, right? Right. By a factor of 10. Mm-hmm. So he said that with respect to H plus, the rate of reaction is zero because that is property of zeroth order reaction. And with respect to sugar, because there is no change, that's why it's first order reaction. Okay, so अब थोड़ा सा अंतर है मतलब question को ना थोड़ा अच्छे से समझना. The thing is that it is an acid catalyzed reaction. जो inversion of cane sugar होता है ना practically, it is an acid catalyzed reaction जिसमें मतलब pH change होने पर हाफ लाइफ में चेंज कैसे आता है वो मैं आपको समझाता हूं. सो दिस कॉन्सेप्ट व्हाट आई हैव रिटन हियर इज ओनली वैलिड फॉर रिएक्शन टाइप ए गिव्स प्रोडक्ट्स. ठीक है ये इन्हीं के लिए वैलिड है. ठीक है अब अगर मान लो इफ आई हैव अ रिएक्शन ए प्लस बी गिव्स व्हाटएवर प्रोडक्ट्स एंड टाइम जीरो पर इसके ए हैं और इसके बी मोल्स हैं सो व्हाट इज हाफ लाइफ ऑफ रिएक्शन. एनीवन चैट पे मत लिखो यार अनम्यूट करो और बताओ मुझे. चैट पे लिखने में मुझे बार बार स्क्रीन ऑन ऑफ करना पड़ेगा. कैन यू रिपीट द क्वेश्चन. सी द रिएक्शन इज दिस टाइप ए प्लस बी इज गिविंग प्रोडक्ट एंड स्टार्ट में इसके ए मोल्स हैं इसके बी मोल्स हैं. व्हाट इज मेंट बाय द हाफ लाइफ ऑफ रिएक्शन. So that would mean that at the half life A and B both are half, like A by 2 and B by 2. But वो तो अलग अलग time पे होंगे ना. Oh. मतलब ये किसी time पर A by 2 होगा और ये किसी time पर A by 2 होगा. Is there A plus B by 2? नहीं नहीं तो ये सब जुगाड़ नहीं लगाने हैं. the lesser concentration उसका half होगा वो. मतलब ये कई बार ऐसे प्रॉक्सी ले लेते हैं कि जो लिमिटिंग रिएजेंट होगा उसके हिसाब से बोल देंगे और समथिंग ऑफ दैट नेचर. बट देन इसमें अब हाफ लाइफ्स अलग अलग डिफाइन होगी. हाफ लाइफ ऑफ ए का एक अलग टाइम रहेगा हाफ लाइफ ऑफ बी का एक अलग टाइम रहेगा. हाफ लाइफ ऑफ रिएक्शन डज नॉट मेक सेंस नाउ. ठीक है सो बट VJCH सर टोल्ड अस टू वर्क बेस्ड ऑन द लिमिटिंग रिएजेंट in the lecture. हाँ हाँ see if आज numerically आपको सोचना पड़ जाए आपको solve ही करना है तो आप limiting reagent ले लो. ठीक है क्योंकि एक तरीके से हम limiting reagent के हिसाब से ही बोलेंगे कि
रिएक्शन का कंप्लीशन 100% है कि 20% है 40% है, ये हम लिमिटिंग रिएक्शन के हिसाब से बोले ठीक है राइट। तो yes, अब यहां पर द थिंग इज दैट ये फॉर्मूला अब यहां पर एप्लीकेबल होने से रहा ठीक है, क्योंकि दिस बिकम्स काइंड ऑफ अ क्वेश्चन जहां पर ओनली ये टाइप का जब रिएक्शन रहता है तो ये फॉर्मूला सामने आता है। अब इसमें सोचना हमारे सामने क्या हो रहा है, लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन वेयर रेट इज डिपेंडेंट ऑन शुगर का कॉन्सेंट्रेशन एज वेल एज एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन ठीक है, एंड उनका ऑर्डर एक्स एंड वाई है रेस्पेक्टिवली ठीक है। अच्छा, इसमें एक छोटा सा एडिट रहेगा बिफोर आई प्रोसीड विद द क्वेश्चन। द स्मॉल एडिट इज स्वैप 60 विद 600 ठीक है। सो अब इसको मुझे एनालाइज करना है। नाउ द थिंग इज दैट एच प्लस इज कैटलिस्ट इन दिस इन्वर्जन ऑफ केन शुगर रिएक्शन ठीक है। ये आप लोगों ने रिएक्शन के बारे में पढ़ा होगा ना एज अ कॉमन एग्जाम्पल, इनफैक्ट ये एनसीईआरटी में भी मतलब काफी हाईलाइट किया हुआ है ठीक है, कुछ कुछ एग्जाम्पल डेफिनेटली याद रखना है। So, could you please explain the edit, the swap 60 with the 600 one? वो question में edit करना है, 60 और 600 को swap कर दो। Okay, thank you sir. तो मैं बता दूँ correct answer आएगा फिर कैसे। अभी notice करना, यहाँ पर अब क्योंकि H plus catalyst है तो उसका वो रीजेनरेट होगा, H plus regenerates implies H plus concentration is constant ठीक है। सो आई कैन री राइट आर एज के इंटू एच प्लस की पावर y इंटू शुगर की पावर x एंड दिस कैन बी मर्ज्ड एज टुगेदर, इसको मैं k डैश लिख दूं चलेगा अच्छा। अब नोटिस करना दैट आपको बोला जा रहा है कि पीएच 5 पर टी हाफ इज 60 मिनट्स ठीक है, 600 था उसको मैं स्वैप कर रहा हूं अभी 60 मिनट बोल रहा हूं ठीक है। So at pH 5, T half is 60 minute. Now, also, this half life is independent of concentration of sugar. ये समझ में आया? मतलब क्वेश्चन में लिखा हुआ है, दिस इज ऑल गिवन इन द क्वेश्चन। सो दिस इज ये हाफ लाइफ इंडिपेंडेंट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन कौन से ऑर्डर का फीचर होता है? फर्स्ट ऑर्डर। सो एक्स जो है वो वन हो गया एंड के डैश जो है वो लॉन 2/60 हो गया। ठीक है, यहां तक इतना लिखने में किसी को कोई प्रॉब्लम है? नो सर। ठीक है, तो इसको फर्स्ट इक्वेशन बोल देते हैं। अब यहीं से मैं पिक करता हूं यहां पर ठीक है, नोटिस करना पीएच 6 पर बोला जा रहा है अब हाफ लाइफ
600 मिनट है, यानी कि k dash is ln 2 by 600, which is k into h plus की concentration raised to the power of y is ln 2 by 600, and this time h plus कितना आ गया, 10 की power minus 6, right? इसको मैं second equation बोल देता हूँ. चलेगा? चलेगा कि नहीं चलेगा? Yes, sir. ठीक है, now divide 1/2, तो क्या मिल जाएगा? 10 की पावर माइनस 5 अपॉन 10 की पावर माइनस 6 रेज टू द पावर ऑफ y is equal to ln 2 by 60 upon ln 2 by 600. So, ye 10 ki power y is equal to 10. So, this implies y is 1. Ye samajh mein aaya? To mera rate of reaction jo ho gaya hai, wo ho gaya k into sugar ki power 1 into h plus ki power 1. This is what the correct expression is. This is what is there in the NCERT as well. ठीक है, and इसी के लिए मतलब मैंने आपको 60 और 600 swap कराया क्योंकि H plus catalyst है, तो अगर pH कम होगा यानी कि H plus का concentration ज्यादा होगा तो reaction faster होगा और उसका half life छोटा होगा. So the question is wrong. The question needs to be modified. Okay. So won't K depend on catalyst because we are adding catalyst, so won't K change? So how can we cancel it? No, K dash will change. ये जो K dash से K का मैंने ये करा ना, K ये जो K है ये तो सिर्फ temperature पे depend करेगा. Okay, sir. ठीक है? Sir. हाँ. Can we do it saying that since the concentration of sugar does not change with respect to means half life is not dependent on the concentration of sugar, so we can take its order to be 1, and for H plus we can say that half life for any reaction, any nth order reaction, is inversely proportional to the initial concentration raised to n minus 1, the order of reaction minus 1. So by taking a relation, say, 600 is inversely proportional to concentration of sugar, concentration of H plus raised to power n minus 1, and by solving it we can get the answer, we can get the order as 0. वही तो मैंने आपको बताया ना. Yeah, I think that was what VJCS's logic was as well. Yes, that is what I said. That when you use this notation, this particular formula, yes, this is something which becomes applicable for this type of reaction. Yes, but sir, you told something about swapping. So actually, I did it without swapping, and my answer was matching. I don't know if it is. See, the thing is that understand the reason why I am trying to help you understand this question is that जब आप इस reaction के बारे में पढ़ोगे भी ना, ठीक है, जो ये इन्वर्जन ऑफ केन शुगर जो रिएक्शन होता है रियल लाइफ में, तो उसका जो रेट लॉ होता है दैट इज दिस इटसेल्फ. ओके सर. ठीक है, एंड बिकॉज एच प्लस कैटलिस्ट है, उसका कॉन्सेंट्रेशन चेंज नहीं होता है, इट रीजेनरेट्स. ठीक है, आप नोटिस करना जो क्वेश्चन का लैंग्वेज भी है ना कि एट पीएच 5,
तो एट पीएच 5 जब भी होता है जब क्योंकि दैट पीएच इज बीइंग मेंटेन्ड तो एच प्लस इज नॉट लाइक गेटिंग कंज्यूम्ड इट इज नॉट गेटिंग इफेक्टिवली कंज्यूम्ड इट इज बीइंग रीजेनरेटेड या या ओके ओके सो दैट इज व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड किस तरीके से ये रिएक्शन हो रहा है ठीक है yes, मतलब सी दिस क्वेश्चन वुड हैव बीन करेक्ट अगर यहाँ पर शुगर और एच प्लस की जगह ऐसे ए और बी लिख दिया होता तो दैट यू नो कोई हाइपोथेटिकल रिएक्शन बना दिया है ठीक है yes. And, वो हाइपोथेटिकल रिएक्शन है ऐसा ए प्लस बी गोज टू प्रोडक्ट्स ठीक है एंड इट इज आर इनटू के ए रेस टू द पावर ऑफ एक्स एंड बी रेस टू द पावर ऑफ वाई एंड व्हाट वी आर सेइंग इज दैट व्हेन बी नॉट इज 10 रेस टू द पावर ऑफ माइनस 5 टी हाफ इज 600 मिनट्स independent of concentration of A. ठीक है कि A की concentration पे depend ही नहीं कर रहा है ऐसा लिखा हुआ है तो now अब ये चीज एक तो मेरे को समझ में नहीं आएगी ठीक है कि अगर बी नॉट चेंज बी का कॉन्सेंट्रेशन चेंज हो रहा है देन हाउ कम द हाफ लाइफ कैन बी डिपेंडेंट और कैन बी इंडिपेंडेंट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए दिस इज ओनली पॉसिबल व्हेन एक्स इज जीरो ठीक है अदरवाइज मतलब ट्राई एंड अंडरस्टैंड मतलब जो मैं कहना चाह रहा हूं आपको दैट ए भी कंज्यूम हो रहा है और बी भी कंज्यूम हो रहा है ठीक है मतलब आई एम स्पेंडिंग सम मोर टाइम ऑन दिस यहाँ पे नोटिस करना ये ए है और ये बी है टाइम जीरो पर ठीक है अभी टी टाइम पर ये ए माइनस एक्स ये बी माइनस एक्स ऐसा हो जाएगा yes, sir. ठीक है So, अब पहली बात तो आप हाफ लाइफ कैसे डिफाइन कर रहे हो हाउ आर यू डिफाइनिंग द हाफ लाइफ सर हाफ लाइफ फॉर अ रिएक्शन इज 2 रेस टू द पावर n माइनस 1 माइनस 1 डिवाइडेड बाय वो वापस से ये टाइप के रिएक्शन के लिए बाबा ए गोस टू रिएक्शन ना हां और उसका रिएक्शन टाइप ये है ए गोस टू प्रोडक्ट्स इसके लिए आप हाफ लाइफ कैसे डिफाइन कर रहे हो इफ वी गो ऑन कैलकुलेटिंग ओनली फॉर बी ठीक है चलो अब अपन ये मान लेते हैं ठीक है से बी इज लिमिटिंग रिएजेंट ठीक है बी इज लिमिटिंग रिएजेंट सो टी हाफ इंप्लाइज बी माइनस एक्स इज बी बाय टू है ना T half is when B minus X is yes sir B by 2 तो X आपका B by 2 हो गया ठीक है अब the thing is what the question is saying कि जो हाफ लाइफ है दैट इज चेंजिंग व्हेन बी का कॉन्सेंट्रेशन इज चेंजिंग बट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए ऐसा तो तभी पॉसिबल है जब ए का ऑर्डर जीरो हो नो सर
A's order should be one, na? नहीं नहीं आप नोटिस करो ना इसका आपको सर कंसंट्रेशन डिपेंडेंट नहीं तो हाफ लाइफ मतलब हाफ लाइफ कंसंट्रेशन डिपेंडेंट नहीं तो वन होना चाहिए ना ऑर्डर नहीं नहीं वो अगेन वो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से है मैं एक बार वापस से आपको इसको एक बार समझाने की कोशिश करता हूँ लेट मी काइंड ऑफ टेक द आंसर बैक कैलकुलेट द आंसर ठीक है आप लोग बोल रहे हो कि आप ये वाला आंसर मानना चाह रहे हो दैट ए का ऑर्डर वन है एंड बी का ऑर्डर जीरो है दिस इज योर आंसर यस सर है ना दिस इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू से कि ये है ठीक है अब आप नोटिस करना इस रिएक्शन में राइट ऐसा हो जाएगा टी हाफ लॉन्ग टू बाई के है ना अच्छा अब मुझे ये बताओ कि बी का कॉन्सेंट्रेशन चेंज होने पर बी का कॉन्सेंट्रेशन चेंजेस बट टी हाफ does not change क्योंकि t half तो यही value है yes sir k तो सिर्फ और सिर्फ temperature पे depend करता है yes sir flaw समझ में आया हाँ sir got it ठीक है तो I think this is the simplest way in which I can make you understand the flaw with that explanation Sir, but if we add catalyst, then EA would change and then K would also change, right? Ha, so that is the fact. The thing is that yahan par ye jo B hai, ye hamara catalyst hai aur iska power 1 hai. Aur ye K ke saath merge ho raha hai. Agar iska power 0 reh gaya, to fir iske andar 10 ki power minus 5 ho, 10 ki power minus 6 ho, wo matter nahi karega na, kyunki anything ki power 0 is always 1. तो हाफ लाइफ चेंज कैसे हुआ फिर समझ में आया हाँ बट सर ये जो आपने लिखा है ए प्लस बी गिव्स प्रोडक्ट्स इसमें बी बीइंग द कैटलिस्ट इज टेकिंग पार्ट इन द रिएक्शन बट वी हैव स्टडीड दैट कैटलिस्ट डज नॉट टेक पार्ट इन द रिएक्शन बट ऑल्टर्स द रेट ऑफ रिएक्शन राइट नहीं नहीं मतलब ओके कैटलिस्ट रिएक्शन का रेट कैसे अल्टर करता है भाई उसका पाथवे चेंज कर देता है ना तो ये जो मतलब इसमें कैटलिस्ट कैसा होता है रीजेनरेट होता है मतलब ये जो एस्टर है आपने अभी रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ा नहीं है बट आपको ऑर्गेनिक में रिएक्शन मैकेनिज्म बताएंगे कि ये जो CH3COOC2H5 होगा ये H प्लस है ये इलेक्ट्रोफाइल है फिर ये कहीं तो किसी बॉन्ड पे अटैक करेगा फिर वो बॉन्ड ब्रेक होगा और फिर कुछ कुछ करके प्रोडक्ट बनेगा और फिर बाद में H प्लस रीजनरेट हो जाएगा ठीक है वो मुझे ऑर्गेनिक वाला पार्ट याद नहीं है बट दिस इज समथिंग विच यू विल बी टॉट ओके सर मैं तो आपको यही कहना चाह रहा हूँ दैट अगर आप ये चीज जो आपने अभी आंसर माना है K is equal to sugar
raised to the power of 1 and H plus concentration raised to the power of 0. अगर आप ये यूज कर रहे हो, ये अपना आंसर लेके आ गए हो, तो हाफ लाइफ तो लॉन 2 बाय के है. तो मैं तो आपसे सिर्फ इतना पूछ रहा हूँ कि अगर H plus concentration चेंज हो रहा है तो T half तो चेंज होना ही नहीं चाहिए. वो 6600 कैसे चेंज हो गया? ठीक है, सो दिस इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन फॉर इट. ठीक है, उसके लिए ये स्वैप करना जरूरी है. अगर ये स्वैप नहीं करूंगा ना तो फिर मेरा वाई का वैल्यू माइनस वन आ जाएगा. ओके सर, अगर मैं स्वैप नहीं करूंगा तो विच काइंड ऑफ मेक्स इट एज एन इनकरेक्ट आंसर बिकॉज लाइक द एक्चुअल मैकेनिज्म एंड द एक्चुअल आंसर इज दिस ओनली. ठीक है, थैंक यू सर. स्वैप करवाया. ठीक है, ऑल राइट, आगे बढ़े. थोड़ा ज्यादा ही टाइम स्पेंड हो गया इस पे, बट आई होप एवरीवन अंडरस्टैंड्स द क्वेश्चन वेल. ठीक है, एंड ये काइंड ऑफ एक मतलब क्वेश्चन है जो कि मतलब काफी क्रॉस क्वेश्चनिंग के बाद में क्लियर होता है. ठीक है, अदरवाइज जो वो एक्सप्लेनेशन आप लोगों ने पहले पढ़ा है ना, जब आप फर्स्ट ग्लांस देखते हो तो वो लगता है कि हाँ सही है. ठीक है, सो लेट मी मूव टू द 57th क्वेश्चन. फर्स्ट ऑर्डर है तो उसमें क्या दिक्कत आ गया? लॉन ए नॉट माइनस लॉन ए टी इज इक्वल टू के टी. तो ये आ गया आपके सामने, y इज इक्वल टू एम एक्स और माइनस एम एक्स प्लस सी. तो क्या दिख रहा है यहाँ पे? नेगेटिव स्लोप है एंड पॉजिटिव इंटरसेप्ट है. ठीक है, देन 64th क्वेश्चन. 64th क्वेश्चन में ना ये मतलब हमारा फॉर्मूला जो रहता है, और इनफैक्ट इसमें सब कुछ दिया हुआ है, इसमें बोला जा रहा है दैट आर इन्फिनिटी माइनस आर नॉट इज प्रोपोर्शनल टू ए. ठीक है, एंड आर इन्फिनिटी माइनस आर टी इज प्रोपोर्शनल टू ए माइनस एक्स, है ना. तो दिस इम्प्लाइज दैट आर इन्फिनिटी माइनस आर नॉट अपॉन आर इन्फिनिटी माइनस आर टी इज इक्वल टू ए अपॉन ए माइनस एक्स. ठीक है, and 50% conversion implies what? A upon A minus X is 2, right? Yes, sir. So now this implies you just put it R infinity minus R naught upon R infinity minus RT is 2. तो इससे आपको ए ऑप्शन आंसर मिल जाएगा. आई थिंक ए ऑप्शन ही है इसका. थोड़ा बहुत रिजेक्ट करो. ऑल राइट, देन 65th क्वेश्चन. सिक्सटी फिफ्थ थोड़ा सा गड़बड़ है ना, मतलब वापस से द थिंग इज कि अभी पी तो गैसेस है तो उनका मैं प्रेशर मेजरमेंट भी कर सकता हूँ एंड वॉल्यूम मेजरमेंट भी कर सकता हूँ. बोले बलून में रिएक्शन कराया तो कांस्टेंट पी कॉमा टी कंडीशन हो गई ना, तो फिर वॉल्यूम का चेंज मेजर कर लेता हूँ. जो क्यू है उसमें टाइट्रेशन करेंगे और टाइट्रेशन के बाद में वॉल्यूम ऑफ रिएजेंट भी तो मेजर करेंगे.
तो उसमें टाइट्रेशन एंड वॉल्यूम मेजरमेंट दोनों चाहिए भाई। आर में वापस से यू कैन गो विद वाई एंड जेड, मतलब वो वही हो गया लिक्विड गिविंग लिक्विड प्लस गैस। ये अभी थोड़ी देर पहले किसी ने शायद उसमें पूछा था। एफ बी ओ में स्टार्टिंग में आया था ये लिक्विड गिविंग लिक्विड प्लस गैस जो मैंने बताया था। तो जो गैस मेजर हो रही है उसका वॉल्यूम भी निकाल सकते हैं अगर कॉन्स्टेंट पी कॉमा टी कंडीशंस है, या फिर उसका प्रेशर निकाल सकते हैं अगर कॉन्स्टेंट वी कॉमा टी कंडीशंस है। तो दिस इज मोर ऑफ अ करेक्ट आंसर। ठीक है, ये समझ में आया सबको? ठीक है, नाउ 71 में ये स्ट्रेट फॉरवर्ड ही है। सर हाँ बोलो। Could you go for 67 please? 67 सर 61st also। तो यार मतलब इट इज अ केमिकल इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन, उसमें तो ये भी नहीं चाहिए। आप नोटिस करो ना ए गोज टू 2b प्लस सी है, ठीक है। तो अब उसमें आप नोटिस करो टाइम जीरो पर, ठीक है, ये a है, ये जीरो जीरो है, टाइम t पर ये a माइनस एक्स है, 2x एंड x है, एंड टाइम इंफिनिटी पर ये जीरो ये 2a एंड 3a, और सॉरी नॉट 3a 2a एंड a, ठीक है। तो आप यहाँ पे नोटिस करोगे a इज प्रोपोर्शनल टू p नॉट एंड a प्लस 2x इज प्रोपोर्शनल टू pt एंड 3a इज प्रोपोर्शनल टू p इंफिनिटी। तो अब आपको a और x सब मिल जाएगा, मतलब यू कैन से ना दैट a प्लस 2x इज 176 एंड 3a इज 270। तो a मिल गया, x मिल गया, तो ये जो a माइनस x पूछा है ना t टाइम पर वो मिल जाएगा। यस सर, मतलब इसमें तो काइनेटिक्स है ही नहीं। थैंक यू सर। 67th दिखा देता हूँ मैं। 67th में कैसा है? 67th करने के बाद ना यार किसी को मुझे जोक सुनाना पड़ेगा बिकॉज एकदम सैचुरेट हो गया हूँ मैं। I'm sure you guys are also saturated. Yep. Yeah. Definitely. Yep. Yeah. Like ये नया तरीका, like class से तो better नहीं है यार। मतलब class is more fun. I can give you questions, then I can do my time pass on WhatsApp or other places. This is just like me going and going and going, and you guys just listening and listening and listening. So you can take a break. तुम लोग आपस में बात, तुम लोग चैट भी नहीं कर पा रहे हो, चैट कर रहे हो आपस में? नहीं, रिकॉर्ड हो रहा है ना? नहीं सर, रिकॉर्ड हो रहा है, पहले ही बता दिया तो फिर अब सर आपने बोला कि रिकॉर्ड होगा। नहीं तो सर रिकॉर्ड हो रहा है, इनफैक्ट ये बैच 1 में पता नहीं था तो सर वी हर्ड। हां तो वो बैच 1 का चैट तो मैं भी शेयर करूंगा बच्चों को, कैसी कैसी बातें करते हैं ये। एक्चुअली वो धोखा मेरे साथ भी हो गया था बिकॉज आई ऑल्सो डिड नॉट नो अबाउट दैट फीचर। आई गॉट टू नो बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट हम टीचर्स का भी जब जूम मीटिंग हो रहा था, आई वॉज ऑल्सो डूइंग व्हाट काइंड ऑफ नॉनसेंस दैट यू गाइस डू, एंड देन आई गॉट टू नो दैट ओ इट गॉट रिकॉर्डेड। बट ठीक है, सो 67th क्वेश्चन पे एलिमेंट्री लिखा है। एलिमेंट्री है तो इसका मतलब है कि ऑर्डर कोएफिशिएंट के बराबर है, ठीक है। तो अब अगर मैं इसका एनालिसिस करने बैठूंगा तो a प्लस 2b इज गिविंग c प्लस d व्हेन आई डू द एनालिसिस फॉर इट। तो ये कैसा दिख रहा है? टाइम जीरो पर दिस इज 0.6 0.8 0 एंड 0। टी टाइम पर बोला जा रहा है कि ये 0.2 होगा,
तो आप मुझे बता सकते हो ये बाकी सारी वैल्यूज क्या होंगी? So A and B will be 0.4. दोनों 0.4. T will be 0.4, 0.2. Right. तो ये थोड़ा सा मोल कॉन्सेप्ट वाली चीज है. ये 0.4, ये भी 0.4 और ये भी 0.2. हाँ ये 0.2 होगा. ठीक है. क्योंकि कोफिशिएंट बी का 2 है ना, तो वो ट्वाइस द अमाउंट कंज्यूम हो जाएगा. तो अगर आप नोटिस करोगे आर नॉट पर इट वाज के इनटू पॉइंट 6 की पावर 1 एंड पॉइंट 8 की पावर 2 एंड आर टी विल बी के इनटू पॉइंट 4 की पावर 1 एंड दिस विल बी पॉइंट 4 की पावर 2. Now you divide, get the answer. ठीक है? Yes, sir. All right. So coming back to question number 71. 71 straightforward ही है. आपको वो don't go on those लंबा लंबा formulas. उनकी जरूरत नहीं है कि वो ऐसा एटी बीटी एंड सीटी के फॉर्मूलाज याद कर रहे हैं, उनको अप्लाई कर रहे हैं. इसमें क्या यूज करना है, सिंपली बीटी अपॉन सीटी इज इक्वल टू के वन बाय के टू. ठीक है. इसमें नोटिस करना, मतलब मान लो अगर ये इक्वेशन ऐसा लिखा हुआ होता दैट पी ए इज गिविंग क्यू बी एंड आर सी, तो ये इक्वेशन को कैसे लिखा जाता? एनीवन? मतलब फर्स्ट ऑर्डर है वो, अंडरस्टूड है. एनीवन? समवन हु इज द टॉपर? संजय. कौन है टॉपर इस बैच का? मेरे पास सारी लिस्ट है. अभिजय, हु इज अभिजय? अभिजय तुम हो क्लास में? हाँ सर मैं हूँ, बट टॉपर आई एम नॉट बाय एनी चांस. यार ऐसे नहीं यार, तुमने MT3 टॉप किया यार, मतलब बैच में. शक्ल दिखाओ तुम्हारी यार, मेरे को शक्ल देखनी है. कहाँ हो तुम? वेयर इज अभिजय? दिखाओ दिखाओ अपनी शक्ल यार, तुमने ऐसे क्यों वीडियो? या तो तुम ऐसे कॉम्प्रोमाइज पोजीशन में हो तो बात अलग है, बनियान में बैठे हो. ठीक है, विल नॉट इंसिस्ट इन दैट केस. सर प्रियांशु, प्रियांशु सर, प्रियांशु टॉपर सर. आई थिंक संजय वाज सेइंग दैट ही वांटेड टू टॉक. हां संजय, संजय प्लीज शो मी योर फेस. संजय अ लॉन्ग टाइम. देयर इज संजय. Yeah. Hi Sanjay. Hi sir. No more boys around to fool with. That's what I'm missing that the most. I'm missing that the most. I mean, I know I should be missing pace so much, but then I am. सही है. तुम्हारे घर के आसपास कोई नहीं है पेस वाला? नहीं. I mean, I don't know anybody. Even if they're... Oh. चलो अच्छा है, गुड सीइंग योर फेस. हमारा नेक्स्ट टॉपर है रोहन, रोहन कुरिन थॉमस. इज रोहन विद अस? आई डोंट थिंक ही विल शो हिज फेस दो. सॉरी सर, आई डोंट थिंक ही विल शो हिज फेस. ही इज नॉट विद पेस. ही वोंट शो हिज फेस, चेहरा नहीं दिखाएगा. अच्छा ही वोंट. अरे तो बोल तो दो रोहन, कहां गए तुम यार?
है रोहन सी रोहन मुझे शक्ल तो बता दो यार मतलब आई वांट टू नो कौन है रोहन मुझे क्या मुझे शक्लें याद रहती मुझे नाम नहीं याद रहते नाउ कुड यू रिपीट व्हाट वी हैड टू फाइल इन रोहन बंदा ये सिद्धांत नो दैट वाज अंगद फॉर श्योर Angad is like I have not come here to do any time pass, you guys. Sorry, oh yeah, he wasn't passing time before either. I'll switch off the video. I'll share the screen again. Okay, this is what I had asked. कि अगर coefficients में include कर दूंगा तो ये expression में क्या change आएगा जो हमने लिखा ना ये वाला expression. See, revert back to your basics. Minus 1 by q dB by dt was equal to k1a and minus 1 by r dc. ऐसे rate define करते हैं ना? और ये first order है. So now divide them. तो ये क्या बन जाएगा? अभी dt dt कट जाएगा. अच्छा, let me do something with Sanjay Woodlava. Let me do this thing. Let me do this thing. If we divide, Sanjay, notice here. Yes, sir. dB by dt cancel. And dt by dc. Or idhar aa jayega q k1 upon r k k2. Sorry, k2 hai. ठीक है फिर हम लोग कैसा करेंगे ये dt dt कट गया और फिर ये dd भी कट गया. सर नहीं नहीं क्यों क्या गलत है इसमें सर डी डी वी कैन कट द के एंड के एस वेल एंड हैव ओनली सब्सक्रिप्ट 1 एंड सब्सक्रिप्ट 2 वाओ बट ये एक्सप्रेशन तो करेक्ट है संजय भाई मारो मारो संजय डोंट डिनाई इट्स राइट यस इट्स राइट ठीक है सो दिस इज फॉर संजय टू फिगर आउट हाउ डिड वी अराइव एट दिस और सॉरी फॉर अदर्स टू फिगर आउट संजय इज क्लियर ऑन इट संजय इज लाइक डीडी कटता है तो डीडी काट दिया गया है ठीक है एनीवेज समवन इज गोइंग थ्रू द नोट्स देन हाउ व्हाट वुड दे थिंक दे कैन आस्क संजय दे कैन ऑलवेज आस्क संजय एक्चुअली नॉट ही इज ऑलवेज अवेलेबल यू शुड आस्क राइट अ नोट दैट प्लीज आस्क संजय अबाउट दिस This was Sanjay special. But all right, this is divide and you will get this expression. And don't do that cutting out DD. Matlab, you have to work it in a proper mathematical manner. Apne maths wale teacher se puchna. Actual answer kya hai sir? Sorry? Actual answer kya hai? आंसर यही है दैट बी बाय सी इज क्यू वन के ये वाला क्यू वन के अपॉन आर के टू ठीक है वो कोफिशिएंट्स दे गेट मल्टीप्लाइड विद द रेट कांस्टेंट ठीक है All right. Just give me one second. All right. Give me one second, guys. I don't know the tablet mode se change kaise ho gaya. Next question, kaun sa karna hai? Sir,
Sir, could you do the 60-second question, please? 60-second? Yes, sir. ऐसा क्या है 60 सेकंड वाले में? Let me see. Sir, it is just like 64. Yeah, it's a lot like 64. उसमें भी वैसा ही है हाँ मतलब it is on the same lines that 50% neutralization होना है तो that V infinity minus V naught upon V infinity minus Vt should be equal to 2. Okay, sir. Yeah, it's kind of similar to that only. एक मिनट आ गाइस मैं जस्ट ऐप को रीस्टार्ट कर रहा हूँ. There is some concern that I have on why the app is not working properly. Okay. Just a second, guys. Okay. ठीक है तो हम लोग कहाँ पर थे अभी next किसी ने 96th question भी डाला हुआ है 95 भी डाला हुआ है अच्छा 75 75 and 95. ठीक है मैं एक बार 95 वाला क्वेश्चन ले लेता हूँ ठीक है बिकॉज दैट क्वेश्चन इज काइंड ऑफ समथिंग जो कि रेलेवेंट रहेगा हमारे डिस्कशन में सर 96-2 हाँ वो 96 उसमें आ जाएगा ठीक है ओके जस्ट अ सेकेंड ना ओके सो सी 95th क्वेश्चन में ना understand a couple of things which I'm going to talk about as a concept. ठीक है so a plus bc is giving ac plus b ac plus d is giving a plus cd. ठीक है This was step one and this was step two. ठीक है Now, if I add, then I get the overall. Sorry? अच्छा ठीक है वो ऐसे ही हो गया म्यूट पे कर लो अपने आप को सो इफ आई एड यहाँ पे नोटिस करना ए प्लस बी सी प्लस ए सी प्लस डी इज गिविंग ए प्लस ए सी प्लस बी प्लस सी डी ठीक है ये मेरा ओवरऑल रिएक्शन बना अब इसमें ए सी कट रहा है आपस में इसका मतलब है कि ए सी इंटरमीडिएट था वो बना और कंज्यूम हो गया ठीक है वैसे तो आप यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे
तो ए भी आपस में कट रहा है, ठीक है, ए एंड ए ऑल्सो आर गेटिंग कैंसल्ड. अब यू कैन एक्चुअली, अगर इसके आगे पीछे के स्टेप्स होते हैं तो शायद हो सकता है कि ए भी इंटरमीडिएट होगा या फिर ये कैटलिस्ट की तरह भी एक्ट कर रहा होगा क्योंकि रीजनरेट हो गया. ये समझ में आया? ठीक है. यस सर. अब देखना यहाँ पर ये जो बी और डी, बी सी और डी है, बी सी एंड डी आर रिएक्टेंट्स, वेयर एज दीज टू, लेट मी चेंज द कलर, बी एंड सी डी दे आर द प्रोडक्ट्स. ये समझ में आया? So why aren't we taking A as intermediate as well? क्योंकि see यहाँ पर ना starting में A है, मतलब वो कहीं से आ गया है. अब या तो वो catalyst है या फिर इसके पहले कोई और step zero होगा. अगर वहां से आ रहा होगा तो मैं बोलूंगा intermediate है. Right. ठीक है. बट यहाँ पर कैसा हो रहा है कि ये मतलब पहले है और एंड ऑफ द रिएक्शन में भी वापस से है, तो इट इज मोर लाइक एक्टिंग अ कैटलिस्ट व्हिच इज गेटिंग रीजनरेटेड. सर थैंक यू. समझ में आया? सर ठीक है. तो ये तो एक पार्ट हो गया रीड करने का. अच्छा, इस तरीके से हम इसको रीड करेंगे कि हमारे सामने अगर इक्वेशंस होंगी ना तो आइडेंटिफाई करना कि क्या रिएक्टेंट है, क्या प्रोडक्ट है, क्या कैटलिस्ट है, क्या इंटरमीडिएट है, सब आना चाहिए आपको. ठीक है. अब इसके बाद में इसका दिया है एनर्जी प्रोफाइल. ठीक है, इसका एनर्जी प्रोफाइल कुछ दिया हुआ है. एक सेकंड ना, बन गया. इसका एनर्जी प्रोफाइल कुछ इस तरीके से दिया हुआ है दैट ये ऐसा है, फिर ये ऐसा है और फिर ये ऐसा है. ठीक है. सो अब नोटिस करना, दिस इज स्टेप वन, यहां से यहां, दिस इज स्टेप वन, एंड फिर यहां से यहां दिस इज स्टेप टू. ठीक है. तो ये मेरे यहां पर रिएक्टेंट्स रहते हैं स्टार्टिंग में. दीज आर reactants. So this I can say it is BC plus D, and यहाँ पर रहते हैं products. So this is B plus CD. ठीक है. फिर ये होता है intermediate. ठीक है. This is something which is called as intermediate. यहाँ पे क्या species आएगी? AC. ये समझ में आया? अच्छा, अब इस रिएक्शन में दिख नहीं रही है ये वाली स्पीशीज जो मैंने गोला मार्क करी है. इन स्पीशीज को कहते हैं एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स और ट्रांजिशन स्टेट्स. एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स और ट्रांजिशन स्टेट. ठीक है. द थिंग इज दैट दे आर अनस्टेबल एंड कांट बी आइसोलेटेड. जैसे इंटरमीडिएट तो क्या है, फिर भी मिनिमा पर है, तो ये काइंड ऑफ एक स्टेबल रीजन होता है. एंड इंटरमीडिएट्स आइसोलेट भी करे जा सकते हैं, बट ट्रांजिशन स्टेट्स आर समथिंग अनस्टेबल. ये मतलब एक ऐसी स्टेट है जहां पर बॉन्ड फॉर्म हो रहे हैं, ब्रेक हो रहे हैं, सब कुछ साइमल्टेनियसली हो रहा है. दे आरंट आइसोलेटेड और दे कांट बी आइसोलेटेड. ये अंतर समझ में आया? यस सर. इट्स लाइक एन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट फॉर यू टू बी
Yes, sir. For you to remember. Sir, I just didn't get why didn't we considered A also to be the reaction intermediate, because it is getting consumed in the first step, whereas it is getting produced in the second step. क्योंकि intermediate कहीं से बन के आना चाहिए ना. यहाँ पर कैसा है कि A already है. समझ रहे हो? Yes, sir. इसके लिए मैंने इसको कैटलिस्ट बोलना ज्यादा प्रेफर करा. ओके ओके सर, गॉट इट. ठीक है सर. हाँ बोलो. विदाउट टेकिंग मच ऑफ द वेस्टिंग मच टाइम इन द लाइक एंड लेटिंग द इक्वेशन यू कुड जस्ट डायरेक्टली से दैट दे आर द मोर एक्यूरेट कॉम्प्लेक्स केस. थोड़ा सा आवाज तुम्हारी क्लियर नहीं आ रही है. We could, without reading the equation, say that the high, what do you say? The maximum is actually the, as I said, right? Maxima, ye jo hai, ye activated complex hai. Directly you could say without reading the equation. Yaar, thoda sa phone ko pass leke aaoge kya apne, matlab. So he's saying that you should just skip to the part where the maxima is the activated complex. हाँ, so the maxima is activated complex and that is what I'm trying to help you understand कि उसका और intermediate का बीच का अंतर क्या है. Intermediates can be isolated. Activated complex cannot be. ठीक है, तो इसके लिए वो reaction में ऐसे लिख के नहीं आते हैं कहीं पे भी. Sir, I had a doubt in sequential reaction. बोलो. Sir, उसमें हम बोलते हैं अगर A to B है और फिर B to C है तो B का एक मैक्सिमा होगा, मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन. बट अगर B to C वाली रिएक्शन का रेट ज्यादा फास्ट है तो जैसे ही B प्रोड्यूस होगा वैसे ही वो कंज्यूम हो जाएगा, तो फिर उसका मैक्सिमा क्यों अटेन होना चाहिए फिर? तो उस केस में फिर वो कर्व कैसा रहता है, मतलब जो आपने ये एक वैलिड डाउट है, मतलब ये कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम का ग्राफ देखते हो ना अगर आप, ठीक है, तो ए का तो ऐसे डिक्रीज करता है, ठीक है, एंड सी का ऐसे इंक्रीज करता है, ठीक है, मतलब इट विल नॉट बी समथिंग विच विल बी गोइंग मोर देन ए नॉट, ठीक है, वो ए नॉट, ठीक है, और बी का जो होता है ना वो ऐसे इंक्रीज करता है फिर डिक्रीज करता है, ठीक है. बट अगर हम ये बोल रहे हैं कि के टू इज मच मच ग्रेटर देन के वन, ठीक है, जैसे ही बन रहा है वैसे ही कंज्यूम हो रहा है, तो फिर जो बी का ग्राफ रहेगा ना वो कुछ ऐसा रहेगा, ऑलमोस्ट फ्लैट, मतलब मैक्सिमा ऐसा होगा कि वो मतलब बहुत ही फ्लैट होगा. ओके, तो इट इज यहां से वो स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन आता है. स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन विच सेज दैट डीबी बाय डीटी इज ऑलमोस्ट जीरो, जो इंटरमीडिएट है ना उसका रेट ऑफ चेंज को ऑलमोस्ट जीरो पुट कर दिया जाता है. ओके, ठीक है, बट आपको इतना डेरिवेशन में जाने की जरूरत नहीं है, जो बेसिक बेसिक अपन ने सीखा है पढ़ा है वही काफी अच्छा है, ठीक है. एनीवेज, सो व्हाट आई वुड वांट टू डू इज क्लोज टुडे सेशन एंड मेक श्योर दैट जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं एंड इजियर क्वेश्चंस हैं उनके मैं आपके साथ में डाउट शेयर कर दूंगा. नॉट एग्जैक्टली लाइक हाउ परिवेश सर हैज शेयर्ड, बट थोड़ा सा अलग तरीके से. एंड नेक्स्ट सेशन ऑनवर्ड्स हम लोग वापस से प्रायोरिटी क्वेश्चंस पे फोकस करेंगे, विच आई बिलीव कि आर इम्पोर्टेंट फॉर योर लर्निंग एंड एनी अदर कॉन्सेप्ट विच आई वुड वॉन्ट टू यू नो हेल्प यू अंडरस्टैंड. एंड ऑफकोर्स आपके पास डाउट्स रहेंगे तो प्लीज आप लेके आओ. इंश्योर दैट दोज डाउट्स आर समथिंग दैट वी डिस्कस यू नो during these sessions and
अभी के लिए टेस्ट की तैयारी कर लो, संडे को टेस्ट है, केमिकल काइनेटिक्स का पोर्शन काफी इजी है, अगर आपने एफबीओ एफबीएस भी करा हुआ है तो इट इज मोर देन सफिशिएंट। तो सर नेक्स्ट क्लास क्या क्या करने वाले हो? हाँ सर, नेक्स्ट क्लास में एक तो मैं ये जो काइनेटिक्स के डाउट्स हैं मतलब वो अपनी तरफ से शेयर करूंगा, और उसके ऊपर अगर कुछ एड ऑन आपको पूछनी है चीजें तो वो करेंगे, अदरवाइज हम लोग वॉल्यूमेट्रिक का चैप्टर खत्म करने की कोशिश करेंगे। आई एम होपिंग कि नेक्स्ट वीक दो क्लासेस डेफिनेटली मिलनी चाहिए, तो हम लोग दो सेशंस में डाउट्स वगैरह क्लियर कर लेंगे। वॉल्यूमेट्रिक में से मैंने आधा तो आपको करा ही दिया था, तो आप लोगों ने HA1 काफी अच्छे से कर लिया होगा, एंड अभी यू वुड बी वर्किंग विद HA3 एंड HA4 आई थिंक मैंने दिया है आप लोगों को। यस सर। ठीक है, तो आप लोग वही अटेम्प्ट करो HA3 एंड HA4। HA4 अटेम्प्ट कर सकते हैं? हाँ हाँ, अगर आप लेक्चर्स पूरे देख लेते हो तो, मतलब जो 4 से 7 तक के लेक्चर्स है ना बचे हुए, तो आप HA3 एंड HA4 दोनों अटेम्प्ट कर लोगे। ठीक है, HA2 के लिए मैं आपको थोड़ा बहुत उसके टाइम पे बताऊंगा, एंड जो भी वो चीजें ब्लर हुई थी ना, जो कुछ कुछ कॉन्सेप्ट जो बच्चे बता रहे थे वो भी मैं कवर करने की कोशिश करूंगा, तो दैट विल बी समथिंग ऑफ अ टारगेट फॉर नेक्स्ट वीक। एंड सो इफ यू हैव एनी कॉन्सेप्चुअल डाउट्स इन वॉल्यूमेट्रिक देन शुड वी आस्क इट ऑन द ग्रुप और विल यू बी या आस्किंग इन द लेक्चर? इन द लेक्चर अच्छा रहेगा, बेटर एक्सप्लेनेशन होगा, बाकी लोगों को भी समझ में आएगा। ठीक है, चलो खाना खाओ, भूख लगी होगी, मुझे भी लगी होगी। चलो बाय सर, गुड नाइट। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू गाइस, सी यू अगेन। थैंक यू सर। बाय बाय। गुड बाय सर। थैंक यू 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 सर। बाय सर। स्टैंडर्ड रिपीटिंग। थैंक यू। आर यू नॉट बस बस बस।